सुबह सुबह का टाइम है भाई लोग। फार्म पे मौजूद है। 6:38 हो गया। गड्डी राती बाहर खड़ी है तो शीशा बिल्कुल गंदा होया पे। ए देखो। अस्सलाम वालेकुम। मलेश का नबी गोट एंड कैटल फार्म पुशाब से। दोस्तों सुबह का टाइम है। सुबह टाइम और शाम टाइम आपने लाजमी जानवर को खुद एग्ज़ामिन करना है कि जानवर आपके किस हाल में है, क्या कर रहे हैं, कौन सा जानवर जो है वो एक्टिव है, कोई जानवर आपका बीच में से ढीला डाला तो नहीं हुआ हुआ। जब आप सुबह सुबह या शाम में इनको एग्ज़ामिन करेंगे तो आपको पता चल जाएगा। यानी दिन में एक दफ़ा या दो दफ़ा नहीं तो एक दफ़ा तो फिर लाजमी है अपने जानवरों को खुद एग्ज़ामिन करना ही करना है, ताकि आपको अपने जानवरों का पता चल जाए कौन सा जानवर आपका जो है वो एक्टिव है। कोई जानवर अगर बीच में से बीमार होगा तो आपको पता चल जाएगा। इसलिए थोड़ी देर सुबह टाइम और शाम टाइम जानवरों में लाजमी आए, उनको देखें कौन सा जानवर क्या कर रहा है। अभी सेकंड टाइम है, शाम का वक्त होने वाला है। बच्चे फार्म पे ही थे तो अभी जानवर फार्म पे वापस आ रहे हैं चराई के बाद। तो शाम के टाइम पे अगर आप दोबारा फार्म पे मौजूद होंगे तो वेल एंड गुड है। आप जानवरों को देखें, सब जानवर पेट भर के वापस आए होंगे। अगर कोई जानवर बीच में से ही पेट भर के नहीं आया तो लाजमी उसको कोई ना कोई मसला है, कोई ना कोई बीमारी है। आप उसका सबसे पहले तो टेम्परेचर चेक करें। फार्म पे थर्मामीटर का होना बहुत ज़रूरी है। सबसे पहले आप उस जानवर का टेम्परेचर देखें जो भूखा वापस आया कि उसको बुखार तो नहीं है, क्योंकि ये छोटे जानवर हैं, इनको अक्सर टेम्परेचर हो जाता है। अगर उसको बुखार है तो आप उसको मेडिकेशन करें। जानवरों को ध्यान से देखें। जानवर अल्हम्दुलिल्लाह सब जो है वो पेट भर के वापस आए हैं। जब जानवर वापस आए हैं तो इनके लिए ताज़ा पानी फार्म पे भरा होना चाहिए, ताकि जो भी वापस आए जिसने पानी पीना है वो पानी पिए और उसके बाद वो रिलैक्स करे। माशाल्लाह जानवर सब ठीक हैं, सब पेट भर के वापस आए हैं।